बेटा। हे ओगड़ू, हाँ बेटा मेरे कानों में आवाज आ रही है, और कानों में मेरे बेटा ये आवाज आ रही है। और कोई माई दुखिया दुखिया, और कोई माई दुखिया रो रो के बुला रही है। बेटा आज आ रही है, कोई माई दुखिया बेटा, कोई माई दुखिया बेटा रो रो बुला रही है। मेरे बेटा बेटा ये आवाज आ रही है। और कोई माई दुखिया मुझे रो रो के बुला रही है। बेटा जल्दी से जाओ, ठीक है, और ब्राह्मण का रूप बनाओ, और ये पूछ के आना कहाँ के रहने वाली है, क्या नाम है।